नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राम प्रवेश कुमार वासुदेव होम्योपैथिक चैनल में आपका स्वागत हो। आप सभी लोग खुश होंगे, मेरी यही इच्छा है। और मेरे वीडियो को आप लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं अच्छे से अच्छे वीडियो कोशिश करूं और आपको बताऊं। तो दोस्तों, मैं आज बात करने जा रहा हूं, हमारे देश के बहुत सारे राज्य हैं। अधिकतर राज्य में ठंड बहुत अधिक पड़ रहा है और ख़ासकर बिहार में तापमान न्यूनतम 3, 4, 5 पर आ चुका है। अभी भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, काफ़ी ठंड है। तो ठंड से हमारे समाज में बहुत सारे लोग बीमार पड़ रहे हैं। पुराने लोग हैं, बच्चे लोग हैं, जवान लोग हैं, सभी लोग आज ठंड से बहुत सारे बीमारी से, डायबिटीज़ हो, बीपी हो, उनको बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, बहुत सारे बातों को हम और आप जान रहे हैं और इस ठंड के मौसम में जानते हुए भी बहुत सारे बीमारी से आप और हम ध्यान नहीं देते हैं और आप बीमार पड़ जाते हैं। आज बहुत सारे हॉस्पिटल में बहुत सारे पेशेंट की भीड़ लगी है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ सावधानी, कुछ बातों को आपके बीच रखने जा रहा हूं ताकि आप इस बातों को सोचें, समझें और सुरक्षित रहें। तो मैं ये कहने जा रहा हूं कि अभी जो काफ़ी ठंड है, इस ठंड के मौसम में सबसे पहले अगर आप घर से निकलते हैं तो अधिक से अधिक कपड़े पहने, गर्म कपड़े पहने, ऊनी कपड़े पहने। उस कपड़े पहनकर आप घर से बाहर किसी काम, किसी ड्यूटी, किसी ऑफिस जाते हों। बच्चे अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो उसको हाथ, मुंह, पाँव सभी को ढक कर रखें और उसको सुरक्षित रखें। अधिक से अधिक कपड़े पहने और दूध का सेवन करें। पुराने लोग हैं तो उसे चाय हो, गर्म पदार्थ पिए। सबसे पहले आप 3-4 घंटे के अंतराल पर खाना का सेवन करें। अगर आप अधिक देर तक भूखे रहते हैं तो शरीर में आपको ठंड का अटैक आ सकता है और आप बीमार पड़ सकते हैं। अगर आपका शरीर में भोजन है तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम वर्क करेगा, शरीर गर्म रहेगा और आपको ठंड कम लगेगा। तो इस बात पर विशेष आप ध्यान दें। इस बातों को आप ध्यान दें और सुरक्षित रहें। तो सबसे पहले अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो इन सारी बातों को ध्यान दें। 3-4 घंटे के अंतराल पर खाना खाए और सुरक्षित रहे। खाना में जैसे हमारे यहाँ मसाले में लहसुन, प्याज, अदरक जिसका सेवन है उसे आप बढ़ा दें। हो सके तो निश्चित तौर पर अभी आप लहसुन में इम्यूनिटी पावर बढ़ाने की क्षमता है, प्याज में और अदरक में, वो गर्म करते हैं हमारे शरीर को, उसे ज़रूर लें। दूसरी बात है, कुछ सूखे फल आते हैं जैसे काजू, किशमिश, अखरोट, उसके बाद छहोरे हैं। छहोरे काफ़ी गर्म होता है, इसको आप बच्चे को दो, अपने भी सेवन करें और पुराने लोग को भी दो। ये हमारे शरीर को, इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएगी। तो दोस्तों, इस बात को ध्यान दीजिए और आप बीमार नहीं पड़िएगा और सुरक्षित रहिएगा। और कुछ बातें हैं, जैसे अगर आपको स्नान करना हो तो हमारे यहाँ सरसों का तेल काफ़ी गर्म होता है। ये काफ़ी शुद्ध सरसों ले और उस तेल को पूरे बॉडी, पूरे शरीर में मालिश करें। उसके बाद आप स्नान करें। स्नान करने से पहले उसे मालिश कर ले, उसके बाद आप स्नान कीजिएगा तो ठंड कम लगेगी और आप सुरक्षित रहिएगा। ठंडे पानी से स्नान बिल्कुल न करें। अधिक ठंड पानी हो तो उससे स्नान नहीं करें, सुसुम पानी से स्नान करें। हाँ, अगर आप बाइक से सफ़र कर रहे हैं, बाइक से कहीं जा रहे हैं तो अधिक कपड़े पहने, मुंह, नाक, कान सभी को सुरक्षित रखें। हेलमेट का प्रयोग करें, तभी आप घर से बाहर निकलें। हो सके तो हीटर का प्रयोग करें। उसके बाद लकड़ी जलाकर उसको तापे, उससे शरीर को गर्म करें। हमेशा बीच बीच में गर्म पदार्थ का सेवन करें। ठंडा भोजन नहीं करें, भोजन हमेशा गर्म करें। इस मौसम में अभी आप बिहार का तापमान अधिकतर जिलों में 4, 5, 6 हैं। इसे आप देखते हुए सुरक्षित
बातों को ध्यान रखें और सुरक्षित रहे। तो गर्म खाना हमेशा खाएं। उसके बाद बाहर यात्रा के दौरान अधिक से अधिक कपड़े पहने। अगर आपको ठंड लग जाती है तो पता नहीं चलता है। जिस समय आप सफ़र कीजिएगा उस समय तो आप सफ़र कर लीजिएगा, लेकिन 2-3 रोज़ बाद आपको ठंड का अटैक होगा, आपके शरीर इमरजेंसी में चली जाएगी और आपको ब्रेन हेमरेज हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है। ये सारी सावधानी पर विशेष ध्यान देना होगा। तो दोस्तों, इस बात को ज़रूर ध्यान रखें और उस सावधानी से बचें। और हम कुछ सिम्टम बताने जा रहे हैं। अगर किसी को ठंड लग जाए तो कैसे पता चले, उस पेशेंट को कैसे पता चलेगा कि इनको ठंड लग गया है, चाहे आपको कैसे पता चले। तो इसके लिए भी कुछ टॉपिक मैं बताने जा रहा हूँ, जैसे कि पैर हाथ इस सब में टोटल में झुनझुनी होना, दर्द होना, बीपी लो हो जाना, ठंड अधिक लगना, माथा चक्कर देना और फीवर हो जाना। ये सारी प्रक्रिया जो है, अगर उसको आप बुला रहे हैं तो इरिटेबल माइंड होना, गुस्सा होना, नींद नहीं आना और काफ़ी वीकनेस होना, वो चल फिर भी नहीं सकना, उसे इमरजेंसी हो जाएगा, वो काफ़ी परेशान हो जाएगा। अगर ऐसा अनुभव होता है तो आप सतर्क रहे। आपको ठंड से बचने के लिए डॉक्टर के पास आपको जाना होगा। तो दोस्तों, ये सारी बातें जो है, ठंड जो अभी बीत रहा है, इसी पर मैं वीडियो बनाया हूँ ताकि आप ठंड से सुरक्षित रहें। ठंड से हो सके ज़्यादा से ज़्यादा जो बचाव है उसे आप प्रयोग करें। आग का लकड़ी है उसको जलाकर सेवन करें, वो भी हमारे ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है। अगर आपको अधिक ठंड लग गया रास्ते में कहीं, तो कुछ लकड़ी मिले, पुआल मिले, उसे जलाकर आप ताप ले। इमरजेंसी में वो जो सबसे पहले ज़रूरी है। उसके बाद आप चाय पिए, दूध पिए, उसके बाद मेडिसिन ले। तो दोस्तों, मैं होम्योपैथ मेडिसिन, जिस होम्योपैथ मेडिसिन को खाकर आज हमारे देश में ही नहीं वर्ल्ड में, पूरे दुनिया में लोग काफ़ी अच्छे तरह बीमारी से ठीक हो रहे हैं। उस बात को, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, काफ़ी कम खर्च में इससे लोग स्वस्थ रहे हैं। तो इस होम्योपैथ मेडिसिन के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। इसमें बहुत अच्छी मेडिसिन है, वो रस्टक 200 पावर होम्योपैथ मेडिसिन रस्टक, ये 200 है। इसे अगर आप पहले लेते हैं तो ठंड लगने की कम चांसेस रहता है। अगर ठंड लग गया है तो लेते हैं तो फिर आप ठीक भी हो जाइएगा। तो इस बात को आप ध्यान रखें और रस्टक आप अच्छी मेडिसिन ले, उसको अच्छी कंपनी का ले। उसमें 200 पावर में 3 बूंद सुबह 3 बूंद शाम सुसुम पानी के साथ आप ले। अगर विशेष दिक्कत हो तो 3 टाइम भी कर सकते हैं, या आप किसी फिजिशियन से सलाह ले सकते हैं। और उसके बाद कैलकेरिया फॉस बायोकेमिक आती है टेबलेट में, उसे आप 6 टेबलेट सुबह 6 टेबलेट शाम सुसुम पानी के साथ ले। इससे आपको बिल्कुल ठीक हो जाइएगा और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो ये 2 मेडिसिन काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है होम्योपैथ, ये ठंड से बचने के लिए। अगर विशेष सर्दी हो, खांसी हो, तो हमारे होम्योपैथ में बहुत चर्चित कोरोना आवर में एक मेडिसिन आया, जिसको आयुष मंत्रालय ने भी बताया था, आर्सेनिक एल्बम। ये काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। इसे आप 30 पावर में 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम 1 हफ्ता ले सकते हैं। तो ये सारी जानकारी है दोस्तों, ये ठंड से बचने के लिए। हमें विश्वास है मैंने जो बताया, और इसमें जो कमी रह गई है तो आप हमें सजेशन हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि और सारे बातों को भी दूर करूँ और आपको अच्छे से अच्छे वीडियो लाऊं और आपको सही ठंड से बचने के लिए या और सारे भी जो डिजीज है उससे भी बचने के लिए मैं बताऊं। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को आप लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी सब बातों को बताने के बाद मैं अपने बातों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय होम्योपैथ। नमस्कार।